अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज की वीडियो में है स्लाइम एक्टिवेटर, वो भी डिटर्जेंट से। उसके लिए हमें चाहिए होगा नीम गर्म पानी, बहुत गर्म है और इस तरह हो कि आपकी जो फिंगर है वो बर्दाश्त कर ले। उसके बाद आपको चाहिए होगा साल्ट मीन्स नमक। देख सकते हैं आप, ये नमक है और ये गर्म पानी है। और मैंने ये नमक लिया है 1 टीस्पून, हाफ टी स्पून मतलब ले लिया है मैंने। ये देखिए, ये मैंने डाल दिया इतना। और डिटर्जेंट मैंने लिया है 1 टीस्पून भरकर। मैं थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ, आप अपने मुताबिक लिएगा क्योंकि मैंने थोड़ा सा बनाना था इसलिए। तो ये देखिए, मैं इसे आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। देखिए, मैंने अच्छी तरीके के साथ मिक्स कर लिया है। और अब हम देखते हैं कि कैसा बना है। तो मैंने यहाँ ली है वाइट ग्लू, आप जौन सी मर्ज़ी ग्लू ले सकते हैं। लिक्विड ग्लू आपके पास जो भी है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैं नीचे, तो ये मैंने इतना डाल दिया। ट्राई करते हैं कि कैसी बनी। तो मैं यहाँ थोड़ा सा ले रही हूँ, देखें सिर्फ इतना, और मैं इसमें डाल रही हूँ। ये देखें, आप लोग देख सकते हैं बनना स्टार्ट हो गई है। मैं थोड़ा सा और डालूँगी। आप ये रख भी सकते हैं काफ़ी देर के लिए। ये बिल्कुल एक्टिवेटर की तरह है और ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट आपको दिखाएगा। देखें, देख सकते हैं कितनी अच्छी स्लाइम बनी है। इज़ वेरी वेरी नाइस। और मैंने थोड़ी इसलिए बनाई क्योंकि मेरा ये टेक्सचर ही था आप लोगों के लिए, ताकि आप घर में बनाएं और अच्छी तरीके से स्लाइम बनाएं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक आती रहे। बाय बाय।